चिड़िया रानी उड़ती जाती आसमानी, पंख फैलाए गाती गीत, दूर देश में जाती मीठ। पेड़ की डाली पर बैठी चू चू करती, फूले कली, हरी भरी बगिया में झूले, मस्ती में वो कभी न भूले। बचपन जैसा मन है प्यारा, हर पल है उसे गवारा, खेलती वो धूप छाँव में, सपने बुनती अपने गाँव में। चिड़िया रानी ले जा हमें परियों की कहानी, तारों के संग उड़ चले, ख्वाबों में हम भी मचले।